के हमीरपुर जिले में आज एक युवक की लापरवाही उसके लिए मौत का सबब बन गई है। दरअसल यह युवक चलती हुई ट्रेन में उतर रहा था और पैर फिसलने से ट्रेन के नीचे आ गया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मामला हमीरपुर जिले के सुमेरपुर थाना क्षेत्र का है, जहां सुमेरपुर कस्बा निवासी मिंटू कोरी किसी काम से मौधा गया था और आज वह सुबह ट्रेन से वापस सुमेरपुर आ रहा था। तभी सुमेरपुर रेलवे क्रॉसिंग के पास ट्रेन की रफ्तार हल्की कम हुई तो मृतक मिंटू नीचे उतरना शुरू कर दिया और वो ट्रेन के नीचे आ गया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। क्या नाम है आपका? छोटे। ये जो ट्रेन से कटा है, कौन था आपका और कैसे ये घटना हुई? ये हमारा भाई था, ये गया था मौदाहा, तो ये आपका आज लौटा होगा। तो ये यहाँ ये पुल के पास अब उतर धीमा हो गई होगी गाड़ी, तो उतर रहा था तो ये अपना गिर गया। क्या करता था? ये कुछ नहीं करता था। शादी हो गई थी, बच्चे हैं? हाँ नहीं। यह सुमेरपुर का एक व्यक्ति है मिंटू कोरी, जो थोके मिलिया का रहने वाला था। वो मौधा गया हुआ था, वहाँ से ट्रेन से लौट रहा था। तो जब ट्रेन आउटर पे स्लो होती है तो उतरने की कोशिश कर रहा था। उसमें लापरवाही में उसकी ट्रेन से कटकर मौत हो चुकी है और शव को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। पंचायतनामा भरा जा रहा है, वो अकॉर्डिंगली पोस्टमार्टम कराया जाएगा।